कुछ ठीक ही तो था, अच्छा था, अच्छा था। माँ डांटती थी, गुस्सा करती थी, नाराज होती थी ये सोच के कि इसमें हमारी भलाई। एक गलती, एक गलती मान टूट गया। उनका डर हकीकत में बदल गया। नुकसान हो गया, बहुत नुकसान हो गया। मोहब्बत करना गुनाह नहीं है, मोहब्बत में बहक जाना गुनाह है। कहते हैं कि मोहब्बत में सब जायज है, गलत कहते हैं, गलत कहते हैं। मोहब्बत वो जायज है जिसमें पाकीजगी हो, पाक मोहब्बत जायज है। कोई मोहब्बत इज्जत और माँ बाप के मान से बढ़कर नहीं होती। मोहब्बत जीतने के खातिर मैंने अपना सब कुछ कुर्बान कर दिया, बस यही गलती की। माँ का मान तोड़ दिया, हाथ क्या आया? कुछ भी नहीं। आज मोहब्बत मनो मट्टी तले दबी है, और माँ भी चलो, ये मेरे लिए मेरे खुदा की दी हुई सजा है, मेरे गुनाह की सजा, बहुत बड़ी सजा है, बहुत बड़ी सजा है। लेकिन क्या कह सकते हैं, खुदा है, पैदा किया उसने, वो तो फैसला ले सकता है हमारे लिए। हाँ, लेकिन दुनिया को कोई इख्तियार नहीं है कि मेरी जिंदगी का तमाशा बनाए, मुझे अपनी हविस के लिए इस्तेमाल करे। बस ये जंग लड़ने के लिए मैं इस अदालत में आई थी, ये जंग जीतने के लिए, मगर सच बताऊं ना तो कोई फर्क नहीं पड़ता किसी भी फैसले से। मैं अपनी जात में जीत और हार से बहुत आगे निकल चुकी हूं, ये मेरी जीत है। हाँ, जीत है, लेकिन एक ख्वाहिश है कि अब से हर लड़की सबक ले मेरी जिंदगी से। कोई भी पाकीज़ा मोहब्बत में बहकने से रुक जाए, मोहब्बत के मान और माँ बाप के मान का बराबरी की बुनियाद पे हक अदा करे। माँ बाप का हक पहले है,
जज साहब, मेरी आपसे बस एक गुजारिश है कि आज फैसला देते हुए उस पाकीजा के लिए फैसला मत दीजिएगा जो कठहरे में खड़ी है, बल्कि हर उस पाकीजा को बचाने के लिए फैसला कीजिएगा जिसकी एक गलती है। एक गलती के लिए ये दुनिया न जाने कितनी गलतियों की सजा देती है, वो गलतियां जो शायद उससे सरजद भी नहीं हुई। आज हर उस पाकीजा को बचाएं जिसको ये दुनिया लूट का माल समझती है, जिसके जितना हाथ में आया छीन लिया, नोच लिया, जिस्म भी जख्मी करते हैं रूह भी जख्मी करते हैं। खुदा की अदालत में तो मेरे हिस्से में कोई रियायत नहीं थी, आज फैसला देते हुए जमीन की अदालत में आप एक ख्याल रखिएगा, आज के बाद कोई भी दरिंदा किसी भी पाकीजा को अपने हवस का शिकार बनाने का सोचे भी ना।